हाय गाइस, आपका स्वागत है द न्यूट्रिकल चैनल पे। आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं Honor 8C की। ये डिवाइस मेरे पास काफी टाइम से पड़ा हुआ था, लेकिन मैं इसकी अनबॉक्सिंग नहीं कर पाई। आज इसके ऊपर बहुत ही बढ़िया ऑफर आई है, तो मैंने सोचा आपको ऑफर भी बता दूं और साथ में हम इसकी अनबॉक्सिंग भी कर लेते हैं। तो आइए फटाफट से इसको खोलते हैं और मैं आपको बताती हूँ ऑफर क्या है, साथ में आपको क्या क्या मिल रहा है इस डिवाइस के अंदर। सो ये रहा हमारा डिवाइस, हमारे पास इसका ब्लू कलर है। सो ये रहा हमारा Honor 8C। सो मैंने इस डिवाइस को स्विच ऑन कर लिया है, साथ ही इसको सेटअप भी कर लिया है। इसके डिज़ाइन पे अगर हम नज़र डालें तो आप देख सकते हैं कि हमें इसके अंदर मिलती है प्लास्टिक बॉडी, जिसके बैक साइड में आपको एकदम कर्व्ड डिज़ाइन मिलता है ताकि आप इजीली इसको होल्ड कर सकते हैं। और डायमेंशन की बात करूँ तो 159 इसकी हाइट है, 76 mm इसकी विड्थ और 8 mm इसकी थिकनेस। और ये डिवाइस हमारा 168 ग्राम्स का है। बैक साइड में आप देख सकते हैं हमें डुअल कैमरा सेटअप मिलता है, उसके साथ फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है। उसके बाद आप देख सकते हैं नीचे की साइड हमारे पास माइक्रो यूएसबी पोर्ट है, साथ में माइक, उसके साथ स्पीकर ग्रिल। राइट साइड में आप देख सकते हैं हमारे पास पावर बटन है, उसके ऊपर वॉल्यूम रॉकर्स। टॉप साइड में एक्टिव नॉइस कैंसलेशन माइक, साथ में 3.5 mm हेडफोन जैक और लेफ्ट साइड में है हमारे पास सिम स्लॉट। ओवरऑल देखा जाए तो डिवाइस का डिज़ाइन हमारा काफ़ी सही लग रहा है। अब आइए मैं आपको बताती हूँ इस डिवाइस के डिस्प्ले और प्रोसेसर के बारे में। उसके लिए हम एक छोटी सी इसके अंदर गेम खेल लेते हैं। सो इसके डिस्प्ले की अगर हम बात करें तो हमें इसके अंदर मिलता है नॉच वाला डिस्प्ले, जो कि हमारा 6.26 इंच का डिस्प्ले है। और इसके अंदर आपको HD+ रेजोल्यूशन मिलती है। वैसे तो फुल HD+ होनी चाहिए थी, लेकिन HD+ मिलती है हमें। डिस्प्ले आप देख सकते हैं कलर्स वाइज अच्छा लग रहा है हमारा गेम खेलते हुए। अब इसके साथ अगर हम इस डिवाइस के प्रोसेसर की बात करें तो हमें इसके अंदर मिलता है स्नैपड्रैगन 632 का प्रोसेसर, और उसके साथ एंड्रॉयड ओरियो मिलता है आपको, और साथ में 4GB रैम 32GB इंटरनल मेमोरी मिलती है, जिसको आप एक्सपैंड कर सकते हैं एक डेडिकेटेड स्लॉट के थ्रू। अब मैंने इस डिवाइस का Antutu बेंचमार्क स्कोर निकाल लिया है, जो कि आया है 1,01,000। और वैसे इस डिवाइस के अंदर आपको एक गेम मोड भी मिलता है, आई केयर मोड भी मिलता है। ये तो वैसे छोटी सी गेम खेल रहे थे। इसकी रियल लाइफ परफॉर्मेंस को जानने के लिए हम इस डिवाइस में PUBG रिव्यू भी करके देख लेंगे कि कैसी चलती है गेम, और हीटिंग इशू है या नहीं, और बैटरी कंजम्पशन कैसा है। वो वीडियो आपको मिल जाएगा मेरे TNG गेमिंग चैनल पे। अब साथ ही अगर मैं आपको डिवाइस के ऑफर के बारे में बताऊं तो ये डिवाइस हमारा पहले 12,000 रुपये का था, जो कि अभी आपको सेल के थ्रू 9,000 रुपये में मिल जाएगा। इसका जो खरीदने का ऑफर लिंक है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अब आइए आगे देखते हैं इस डिवाइस में हमें और क्या क्या मिलता है। इस डिवाइस के बैक में हमें मिलता है 13+2 मेगापिक्सल का डुअल कैमरा सेटअप, जिसमें से 13 वाले का अपर्चर है 1.8, और फ्रंट में हमें मिलता है 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा, जिसके साथ आपको LED फ्लैश भी मिलता है। इसके कैमरा में हमें काफ़ी सारे मोड मिलते हैं, जैसे कि फोटो मोड, पोर्ट्रेट मोड, अपर्चर मोड, प्रोफेशनल मोड मिलता है, पेनोरमा शॉट मिलता है, AR लेंस मिलता है, HDR मोड मिलता है, फिल्टर्स मिलते हैं, वाटरमार्क मिलता है। और हम इसकी बात करें अगर वीडियोग्राफी की, तो आप इस डिवाइस से HD और फुल HD में वीडियोग्राफी कर सकते हैं। अब आइए नज़र डाल लेते हैं इस डिवाइस की पिक्स पे। ये आप देख सकते हैं हमारी बैक कैमरा की पिक है। ये नॉर्मल मोड था, ये हमारा AI मोड था। इसके अंदर आपको AI मोड भी मिलता है। AI मोड में आप देख सकते हैं हमारी पिक्स थोड़ी बढ़िया हो जाती हैं। डिटेलिंग और फोकस डिवाइस का अच्छा है। और ये आप देख सकते हैं हमारा बुके मोड है। बुके मोड में थोड़ा एज डिटेक्शन में थोड़ी सी गड़बड़ है इस डिवाइस के अंदर, वैसे नॉर्मली तो ठीक लग रही है पिक। अब फ्रंट कैमरा जो है हमारा 8 मेगापिक्सल का, उसके पिक्स पे अगर हम नज़र डालें तो आप देख सकते हैं उसकी पिक्स हमारी काफ़ी अच्छी आ रही है। नॉर्मल मोड हो, बुके मोड हो या ब्यूटी मोड हो। और उसके साथ जैसे कि इस डिवाइस के अंदर आपको मिलता है LED फ्लैश, तो आप देख सकते हैं लो लाइट सेल्फीज भी आपकी काफ़ी ठीक आएंगी, उसमें नॉइस हमारा कम है। और इसके साथ कुछ स्टिकर्स मिलते हैं, तो आप मज़े से अपनी क्रिएटिव पिक्स ले सकते हैं। अब इसके साथ इसके फिंगरप्रिंट लॉक पे अगर हम नज़र डालें तो आप देख सकते हैं फिंगरप्रिंट लॉक हमारा फास्ट है, फटाफट से हमारे डिवाइस को खोल रहा है। और इसके अंदर हमें फेस अनलॉक भी मिलता है, उसको भी आप देख सकते हैं। उसकी परफॉर्मेंस भी हमारी काफ़ी ओके आ रही है। अब इस डिवाइस के अंदर एक और बढ़िया चीज़ आ जाती है कि आपको मिलती है 4000 mAh की बड़ी बैटरी। अब आइए नज़र डालते हैं कि बॉक्स के अंदर हमें और क्या क्या मिलता है। ये आप देख सकते हैं, ये है हमारा ट्रेवल अडेप्टर, जो कि हमारा 10 वाट का चार्जर है। और उसके साथ ये है हमारी माइक्रो USB केबल, क्योंकि आपको माइक्रो USB पोर्ट मिलता है। और बॉक्स के अंदर हमें ईयरफोन्स नहीं मिलते।
साथ में ये हमारे कुछ डॉक्यूमेंट्स, साथ में आपको इजेक्शन पिन मिलती है और उसके साथ ये है हमारा स्क्रीन गार्ड, लगा हुआ मिलता है तो ज़्यादा बेटर रहता है। साथ में आपको बैक केस भी मिलता है डिवाइस के साथ, ये भी आप देख सकते हैं डिवाइस के ऊपर काफ़ी सही लग रहा है। सो गाइस, ये था हमारा Honor 8C जो कि आपको अब 9,000 रुपये में मिल रहा है एक ऑफर के थ्रू। और काफ़ी सारे लोग होते हैं जिनको Honor का ही डिवाइस अच्छा लगता है, तो वो इस डिवाइस के लिए बिल्कुल जा सकते हैं। और वैसे देखा जाए तो इस रेंज के अंदर हमारे पास और भी कई सारे डिवाइसेस हैं जो कि आ जाते हैं। कुछ हमारे लेटेस्ट डिवाइसेस भी हैं, जैसे कि हमारा सैमसंग का M10 आ जाता है, Realme 3 आ जाता है और Asus के डिवाइसेस आ जाते हैं, Nokia के डिवाइसेस आ जाते हैं। तो अगर आपको Honor का ही डिवाइस लेना है, Honor का डिवाइस पसंद है, तो आप इसके लिए जा सकते हैं। वैसे पूरी तरह इस डिवाइस को हम जल्द टेस्ट भी कर लेंगे, इसकी रियल लाइफ परफॉर्मेंस, इसकी डिस्प्ले की क्वालिटी, इसकी साउंड क्वालिटी, हर चीज़ को टेस्ट कर लेंगे और वो सारे वीडियोस भी आपको मिल जाएंगे मेरे टेस्टिंग चैनल पे। तो अभी अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो फटाफट से ले सकते हैं, कहीं जो ऑफर आई हुई है वो चली ना जाए। ऑफर का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ है। आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। मैं जल्द वापस आऊँगी अभी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, सो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।